ये हैं लौंग, बहुत ही पावरफुल हर्ब्स। डेली 2 लौंग अच्छे से चबा चबा कर खाने से इसके एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण इस सीजन आपको सर्दी खांसी जुकाम नहीं होने वाला है। मुंह की सांसों की बदबू से परेशान है तो इससे भी छुटकारा मिलेगा। दांत मसूड़े मजबूत होंगे, हेल्दी रहेंगे, आपका डाइजेशन बहुत अच्छा होता है जिसके कारण आपकी स्किन और बाल हेल्दी होंगे। आपकी बॉडी में ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहने लगेगा। है ना बहुत से फायदे, तो खाना शुरू कर दीजिए।